अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। मैं आपका दोस्त मोइज़, आप देख रहे हैं मैं गुड फार्म चैनल। आपके साथ एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। और परिजात ने चैम्पियन को बेटी मारी है क्योंकि खाने में डिस्टर्ब कर रहे थे ये। और अल्लाह का शुक्र है दोस्तों, हमारी कजली ने बेबी डिलीवर कर दिया है और इंशाल्लाह वो मैं सुबह रिवील कराऊँगा। अभी रिवील नहीं करा रहा, इंशाल्लाह सुबह कराऊँगा। और वो रिज़ल्ट है हमारे गब्बर का, फ़र्स्ट रिज़ल्ट था हमारे गब्बर का। और अल्लाह का बड़ा एहसान है, बड़ा एहसान है, बड़ा एहसान है कि अल्लाह पाक ने अनमोल तोहफ़े से हमें नवाज़ा है और बहुत ही प्यारा है। और मैं ये भी नहीं बताऊंगा कि डॉटर है या यानी नर है या मादी है, ये भी नहीं बताऊंगा। इंशाल्लाह कल ही रिवील करेंगे। और आप लोगों से रिक्वेस्ट होती है कि मेरे व्लॉग्स जो भाई भी देखता है, जो व्यूवर्स भी देखते हैं, माशाल्लाह ज़रूर कहा करें। और मेरे एक अच्छे सब्सक्राइबर हैं, तो उन्होंने कहा था कि भाई इतनी गर्मी में आप रूम में रखते हैं। तो मेरी रूटीन ये होती है कि शाम में मैं इनको बाहर निकाल देता हूँ, ये बाहर ही रहते हैं, अपना खाना वाना खाते हैं। रात में 3-4 बजे मैं इनको बंद कर देता हूँ ताकि ज़्यादा ठंड भी ना लगे ना, ओस वगैरह गिरती है तो वो अच्छा नहीं होता। शेरा और गब्बर को हमने बांधा हुआ है क्योंकि ये बहुत बदतमीज़ी करते हैं बकरियों के साथ, खाना कम खाते हैं, फिर तफरियाँ ज़्यादा करते हैं, तो इसलिए इन दोनों को बांध के ही रखते हैं। जब बकरियों को अंदर करता हूँ तो इन दोनों को खुला छोड़ देता हूँ ताकि ये खेलेंगे, डाइजेशन सिस्टम अच्छी होती है तो अच्छी ग्रो होगी। और अल्लाह का शुक्र है, ये हमारा छोटा सा शौक़ है। और अल्लाह का बड़ा एहसान है कि दिलनूर भी, जो आपको बताया था, जो अल्ट्रासाउंड हमने करवाया था डॉक्टर अतीक से, तो वो बात सही थी। हमारी दिलनूर प्रेग्नेंट नहीं थी, कंसीव नहीं किया था। उसके 2-3 दिन बाद ये हीट पे आ गई थी और अल्लाह का शुक्र है वो गब्बर से ही दोबारा हमने इसको क्रॉस कराया है। और अभी कितना टाइम हो गया होगा, 20 डेज़ तो हो गए, लेकिन ये हीट पे नहीं आई है। तो अल्लाह से उम्मीद है इस बार इंशाल्लाह ये कंसीव कर जाए। और परिजात ने तो कंसीव किया हुआ है हमारे गब्बर से। और इसके मैक्सिमम 2.5 महीने या 3 महीने ऐसी समथिंग कुछ हैं। वो डेट्स मेरे पास लिखी हुई होती हैं जैसे कि आपको पता है, तो वो मैंने अभी देखी नहीं है, लेकिन 2.5-3 महीने तो हो गए। और इंशाल्लाह कल चैम्पियन और इसका नाम मैं भूल गया क्या रखा था, तो ये अपने न्यू ओनर के पास चले जाएंगे, ये वाला बच्चा और ये वाला बच्चा। तो ये अपने न्यू ओनर के पास कल चले जाएंगे। और जब वो आएंगे तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं व्लॉग बनाऊँ, क्योंकि वो बहुत ही प्यारे सब्सक्राइबर हैं, बहुत ही प्यारे दोस्त हैं हमारे, बहुत अच्छे हैं। तो उनसे फ़ीडबैक हम ज़रूर लेंगे, अपने शौक़ के हवाले से भी लेंगे और जो उनको हम शौक़ करा रहे हैं उस हवाले से भी बिल्कुल लेंगे कि उन्हें कैसे लगे बच्चे। तो यही है। और कजली को मैं यूँ अभी व्लॉग में नहीं ला रहा, हाइट की है, क्यों किया हुआ है कि वो अपने बच्चे के पास से बिल्कुल नहीं हिल रही और ज़बरदस्ती करना आपको पता है अच्छा नहीं है। तो वो बच्चे के पास है तो बच्चे के पास ही रहे। और तो अल्लाह का शुक्र है हमारी गुलबहार भी हमारे गब्बर से ही क्रॉस है। और अभी इसका अल्ट्रासाउंड कराया नहीं है, इसको मैक्सिमम 20-22 दिन ही हुए हैं या 18 दिन हुए हैं, ऐसी समथिंग कुछ है, तो अभी नहीं कराया। शेरा से हमने कोई बकरी क्रॉस नहीं करवाई है। शेरा पल रहा है, पलने दें, इसकी ग्रोथ हो रही है, अच्छी ग्रोथ होने दें, कोई टेंशन नहीं। अल्लाह का शुक्र है हमारे पास गब्बर है, बकरियां क्रॉस कर रहा है, कंसीव कर रही हैं बकरियां, अल्लाह का बड़ा एहसान है। लेकिन उसका भी रिज़ल्ट इंशाल्लाह हम लोग लेंगे। ये ब्रीड नहीं, इंशाल्लाह नेक्स्ट ब्रीड एक आध बकरी लाजमी क्रॉस करवाएंगे, उसका रिज़ल्ट भी हम आपको शो कराएंगे। और ये रूटीन होती है भाई मेरी, जो मेरे एक सब्सक्राइबर ने पूछा था आपने कमरे में बंद रखते हैं, इतनी गर्मी होती है, तो हमारी रूटीन यही होती है कि इनको शाम में 5 बजे जो मैं बाहर निकालता हूँ तो ये समझें 3-4 बजे तक बाहर ही रहते हैं। उसके बाद मैं इनको कमरे में दोबारा बंद कर देता हूँ। सुबह मैं खोलता नहीं हूँ इसी रीज़न पे कि गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, सारी बात यही है। जब गर्मी इतनी होती है तो डिहाइड्रेशन में जानवर के जाने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो इसी रीज़न पे इनको गर्मी से भी बचाना है, क्योंकि ज़्यादा गर्मी, ज़्यादा धूप भी इनके लिए नुकसानदेह साबित होती है ना, तो ये रीज़न है। 4-5 बजे जब मैं निकालता हूँ तो धूप में इतनी तेज़ी नहीं होती, वो कमी होती है, और तो इस वजह से मैं निकाल देता हूँ। थोड़ी सी धूप भी लग जाती है और फिर पूरे टाइम ठंडे में बैठे रहते हैं। और आप लोग आज ये सोच रहे होंगे कि मैं इस टाइम पे जंतर दे रहा हूँ, हरा घास दे रहा हूँ, क्यों दे रहा हूँ? रीज़न यही है कि सुबह इन लोगों ने खाई नहीं थी और मैं भी बहुत ज़्यादा लेट हो गया था इनको खाना देने में, और मुझे जॉब पे भी जाना था, तो इसी रीज़न से। जी, ये क्या खा रही है यहाँ पे?
छोड़ दें, खाने दें उसको, क्या खा रही है? पता नहीं। तो इसी रीज़न से हमने थोड़ा कम टाइम दिया था सुबह में, तो मैंने सोचा पहले ये ख़त्म कर लें, उसके बाद इनको अपना इनका जो खाना होता है छिलका चौकर गंदम वो देते हैं। तो यही रूटीन होती है हमारी दोस्तों। आई होप ये व्लॉग पसंद आया होगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपने शौक़ का ख्याल रखें, और कल का व्लॉग देखना ना भूलें, क्योंकि कल इंशाल्लाह हम बच्चे को रिवील करेंगे कजली के, तो कल वाला व्लॉग भी लाजमी देखें। और जो भाई नए आते हैं मेरे चैनल पे, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, पूरी वीडियो एंड तक देखा करें। कभी कभी हमारी वीडियो के एंड में कुछ सरप्राइज़ छुपा होता है, तो लाजमी हमारी पूरी वीडियो देखा करें, एंड तक देखा करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।